इसे हम स्टेप बाय स्टेप देख लेते हैं। अब दोस्तों जब भी आप स्टार डेल्टा स्टार्टर की वायरिंग करते हैं तो जो भी आपके पास में 3 कॉन्ट्रैक्टर है, इसके अंदर आपको सबसे पहली चीज ये देखनी कि आखिरकार इसमें मेन कॉन्ट्रैक्टर कौन सा है। और जो भी हमारा मेन कॉन्ट्रैक्टर है उस मेन कॉन्ट्रैक्टर के अंदर आपको ऐसे एक लाके OLR मतलब ओवरलोड रिले को लगा देना है। ये जो OLR होती है ये अलग अलग टाइप की डिजाइन में भी होती है, लेकिन अभी हम स्नाइडर कंपनी की OLR को यूज कर रहे हैं, ओवरलोड रिले को यूज करते हैं। तो अभी सबसे पहली चीज मैं क्या करूंगा, हमारा जो मेन कॉन्ट्रैक्टर है इसके अंदर हमारी इस OLR को लगा दूंगा। तो अगर ये OLR आपके पहले से ही लगी हुई है तो इससे आपको एक बेनिफिट यह भी हो जाता है, आपको डायरेक्ट पता चल जाता है कि आखिरकार हमारा मेन कॉन्ट्रैक्टर कौन सा है। तो अभी के केस में अगर आपके सामने ऐसे डायरेक्ट